हाँ, तो अपन क्या है, आज एक नया वीडियो बनाएंगे जिसका नाम है हृदय चक्र, हार्ट कार्डियक साइकिल। अब ये जो हृदय चक्र है उसके बारे में बहुत सारे सवाल बनते हैं। हृदय के अंदर कौन कौन सी ध्वनियाँ उत्पन्न होती है, जैसे साउंड है। हार्ट बीट के अंदर जब हार्ट बीट होती है तो उसमें साउंड्स पूछी जाती हैं, लप है, डप है। इसके अलावा क्या होता है कि हृदय धड़कने में, एक बार हृदय धड़कने में कितना समय लगता है अपने को बताना है कि लगभग क्या 0.8 सेकंड में एक बार हृदय धड़क जाता है। रक्त है वो किधर से किधर घूमता है। इस तरह हृदय में क्या क्या परिवर्तन होते हैं, उन सब का अध्ययन अपन इस वीडियो के अंदर करेंगे। इस वीडियो में ज़्यादा क्या है, छोटे छोटे सवाल भी बनेंगे, अपन उन सवालों का भी डिस्कस करते जाएंगे साथ में। आप लोग तैयारी करते रहो बच्चों। अच्छी तैयारी में क्या होगा, आपको बेनिफिट होगा, ये मेरे वीडियो मदद करेगा। आप लोग वीडियो देखें और सारे वीडियो देखने की कोशिश करें। आप जब भी अपना टाइम मिले तो टाइम को वेस्ट नहीं करें। आपको लगता है कि यार क्या ये क्या है, मैं पढ़ाई करके क्या करूँगा, तो आपको अपना फ्यूचर बनाना है। आपको समय बर्बाद नहीं करना है। समय इन द सेंस आप लोग ज़्यादातर क्या करते हो, गेम खेलते रहते हो, टाइम पास करते रहते हो, परीक्षा का टाइम पढ़ लेंगे, परीक्षा का टाइम पढ़ लेंगे। ऐसा नहीं करना है। मैं छोटे छोटे आरबीसी के क्वेश्चन भी लेके आऊँगा आप लोगों के लिए जल्दी ही, जो इस बार 12th बोर्ड में आएंगे। एक अपन 2-3 घंटे का एक लगातार वीडियो बनाऊंगा मैं आप लोगों के लिए, जिसमें आरबीसी के छोटे छोटे सवाल होंगे, सीबीएसई के छोटे छोटे सवाल होंगे। उन सवालों की सहायता से आपको काफ़ी मदद मिलेगी कि हमें पढ़ना कैसे है, स्कोरिंग कैसे करनी है। इस बार छोटे सवाल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बड़े सवाल भी इंपॉर्टेंट है। तो एक अपन 3-4 घंटे का एक बड़ा वीडियो बनाएंगे, उसके अंदर सारे सवाल है, उन सवालों पे एक बार चर्चा करेंगे कि ये सवाल महत्वपूर्ण है, ये सवाल इस पार्ट में से आ सकते हैं। तो इस तरह से अब जल्दी वीडियो आएगा, लेकिन पहले अपन इस हृदय चक्र का थोड़ा अध्ययन करेंगे कि हृदय चक्र क्या होता है। हृदय चक्र का मतलब ये है कि एक हृदय धड़कन पूर्ण होने के दौरान, जब एक हृदय धड़कन पूर्ण होगी, एक हृदय धड़कन पूर्ण होने के दौरान, एक हृदय धड़कन पूर्ण होने के दौरान हृदय में होने वाले, एक हृदय धड़कन पूर्ण होने के दौरान हृदय में होने वाले समस्त परिवर्तनों को, हृदय में होने वाले समस्त परिवर्तनों को हृदय चक्र कहते हैं। समस्त परिवर्तनों को हृदय चक्र कहते हैं। एक हृदय धड़कन के पूर्ण होगी उस समय हृदय में क्या क्या परिवर्तन होते हैं, उन सब परिवर्तनों को मिलाकर क्या कहते हैं, हृदय चक्र कहते हैं। अब अपन कहते हैं हृदय चक्र में लगने वाले समय को हृदय चक्र काल कहते हैं। एक हृदय धड़कन पूर्ण होने में लगने वाले समय को हृदय चक्र काल कहते हैं। अब हृदय चक्र काल ज्ञात करना है तो आपको बताना है, तो एक फॉर्मूला है, 1 मिनट में कितनी बार हृदय धड़कता है और हृदय धड़कन की संख्या, तो 60 बटा धड़कनों की संख्या, 60 बटा धड़कनों की संख्या है, 60 बटा धड़कनों की संख्या। ये फॉर्मूला लगाकर आप हृदय चक्र काल ज्ञात कर सकते हो। अब कैसा भी सवाल आपसे पूछ लिया कि एक व्यक्ति की हृदय धड़कन है 1 मिनट में 72 बार धड़कता है, 1 मिनट में 72 बार धड़कता है, तो उसका हृदय चक्र काल ज्ञात करो, तो 0.8 सेकेंड। कितना होगा, 0.8 सेकेंड। तो ये आप समय नोट कर सकते हो। अब जैसे मान लो यहाँ 72 की जगह दिए दिया 90, तो 1.5 सेकेंड आ जाएगा। तो अपन ऐसे क्या है, जैसे जैसे धड़कनें बढ़ेगी वैसे वैसे अपन समय ज्ञात आराम से कर सकते हैं। तो हृदय चक्र काल है, उसकी परिभाषा पूछी तो 60 बटा धड़कनों की संख्या, 1 मिनट में कितने सेकंड होते हैं, 60। कितने होते हैं, 60। और 60 सेकंड में कितनी बार हृदय धड़कता है उसकी संख्या ज्ञात करके अपन क्या कर सकते हैं कि हृदय चक्र काल ज्ञात कर सकते हैं। काल का मतलब होता है समय। समय ज्ञात करने को आपको बोला। सबसे पहले परिभाषा बताई कि एक हृदय धड़कन पूर्ण होने के दौरान हृदय में होने वाले समस्त परिवर्तनों को अपन क्या कहते हैं, हृदय चक्र कहते हैं। यानी एक हृदय धड़कन पूर्ण हुई और दूसरी हृदय धड़कन पूर्ण हुई, उस दौरान हृदय में जितने भी परिवर्तन हुए हैं उन सबको हृदय चक्र काल, हृदय चक्र कहते हैं। इसको 4 भागों के अंदर बांटा गया है। सबसे पहला होता है आलिंद अनुशीतलन। आलिंद अनुशीतलन में सबसे पहला है आलिंद अनुशीतलन, दूसरा है आलिंद प्राकुंचन, दूसरा होता है आलिंद प्राकुंचन, आलिंद प्राकुंचन, तीसरा है नीले प्राकुंचन और चौथा है नीले अनुशीतलन, नीले
अनुशीतलन। 4 स्टेप है इसके। अब अपने को एक सवाल पूछा जाता है कि डायस्टॉल क्या है, सिस्टोल क्या है। डायस्टॉल क्या होता है, जो डायस्टॉल है वो क्या है, और सिस्टोल क्या है। ये 2 वर्ड है, इन पे सवाल सीधा पूछा जाता है। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डायस्टॉल एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सिस्टोल। डायस्टॉल क्या होता है, सिस्टोल क्या होता है। तो डायस्टॉल और डायस्टॉल का मतलब होता है फैलना, डायलेट होना मतलब फैलना। इसको कहते हैं अनुशीतलन। इसको किस नाम से जाना जाता है, अनुशीतलन। जब हृदय फैलता है, हृदय है वो फैलता है खून बढ़ने के कारण, तो उसको कहते हैं डायस्टॉल। और सिस्टोल मतलब होता है प्राकुंचन। प्राकुंचन का मतलब होता है हृदय का संकुचित होना। ठीक है, तो ये 2 वर्ड है। इन वर्डों के अंदर आप डायस्टॉल से डायस्टॉल याद रखना, डायलेट होना मतलब फैलना। तो अनुशीतलन मतलब होता है डायस्टॉल, और सिस्टोल मतलब होता है प्राकुंचित होना मतलब सिकुड़ना। अगर हृदय यूं सिकुड़ गया तो अपन कहते हैं ये प्राकुंचन हो गया, और हृदय में खून भर गया, हृदय फैल गया, तो अपन उसको अनुशीतलन कहते हैं। ये दोनों वर्ड है, इनको भी आपको याद रखना है। सवाल आया कि अनुशीतलन क्या है, अनुशीतलन का मतलब हृदय फैलेगा, और सिस्टोल क्या है, इसका मतलब हृदय इकट्ठा होगा। अब ये जो 4 स्टेप है, आलिंद अनुशीतलन, आलिंद प्राकुंचन, नीलय प्राकुंचन, नीलय अनुशीतलन, इसमें क्या क्या घटनाएं होती हैं वो घटनाएं अपने को ध्यान रखनी है। अब जैसे आलिंद अनुशीतलन में समय आपको चारों का बता देते हैं। इसमें 0.7 सेकेंड का समय, इसमें 0.1 सेकेंड का समय, इसके अंदर आपको बताना है 0.3 सेकेंड का समय, और इसमें 0.5 सेकेंड का समय। ये अपने को समय ध्यान रखना है कि भाई आलिंद अनुशीतलन में 0.7 सेकेंड का समय लगेगा, आलिंद अनुशीतलन में 0.1 सेकेंड का समय लगेगा, नीलय प्राकुंचन में 0.3 सेकेंड का समय लगेगा, नीलय अनुशीतलन में 0.5 सेकेंड का समय लगेगा। ये समय भी क्वेश्चन बनता है, आपको समय भी याद रखना है किसमें कितना समय लगता है। एक हृदय चक्र पूरा होता है, उसमें 0.8 सेकेंड समय लगा है। ये दोनों साथ चलते हैं, ये दोनों घटनाएं साथ साथ चलती हैं। आलिंद अनुशीतलन, आलिंद प्राकुंचन, नीलय प्राकुंचन, नीलय अनुशीतलन, तो ये हृदय धड़कता रहता हमारा। तो इसमें प्राकुंचन में आप नोट करोगे समय कम लग रहा है, और अनुशीतलन में समय क्या लग रहा है, ज़्यादा लग रहा है। सबसे ज़्यादा समय लग रहा है आलिंद अनुशीतलन में, सबसे कम समय लग रहा है आलिंद प्राकुंचन में। ये अपने को समय याद रखना है। तो पहला सवाल ऐसे बन गया बच्चों। अब आप लोगों को मैं एक सवाल दे देता हूँ, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखें आलिंद अनुशीतलन में कितना समय लगता है। कोई भी बच्चा देखेगा नहीं और ना पीछे रिवाइज करके लिखेगा और आंसर देगा कमेंट में कि कितना समय लगा है। ठीक है, अब अपन एक एक टॉपिक है उसको पढ़ेंगे। हाँ, तो अपन पहला स्टेप पढ़ेंगे हृदय चक्र का, आलिंद अनुशीतलन। पहले स्टेप का नाम है आलिंद अनुशीतलन, आलिंद अनुशीतलन। ये सबसे पहला स्टेप है आलिंद अनुशीतलन। अब बच्चों आलिंद अनुशीतलन है, इसको कहते हैं अपन सिस्टोल, डायस्टोल के नाम से जानते हैं। आर्टेरियल डायस्टोल है, आर्टेरियल डायस्टोल के नाम से इसको जानते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या क्या परिवर्तन होते हैं। सबसे पहले आपको बताना है इसमें 0.7 सेकेंड का समय लगता है। पहला स्टेप आप बताओ कि इसमें 0.7 सेकेंड का समय लगता है। ऊर्ध्व महाशिरा और निम्न महाशिरा दाएं आलिंद में रक्त लाती हैं। ऊर्ध्व महाशिरा और निम्न महाशिरा दाएं आलिंद में रक्त लाती है, और पुपुष्य शिराएं बाएं आलिंद में रक्त लाती है। पुपुष्य शिराएं शुद्ध रक्त को लेकर आती हैं, और ऊर्ध्व महाशिरा और निम्न महाशिरा अशुद्ध रक्त को लेकर आती है। ये निम्न महाशिरा है, ये अनऑक्सीजनित रक्त है, उसको लेके आती हैं, और ऊर्ध्व महाशिरा है वो क्या करती हैं, अशुद्ध रक्त को लेकर आती हैं। और दाएं आलिंद के अंदर अशुद्ध रक्त आता है। फिर पुपुष्य शिरा है वो शुद्ध रक्त को लेकर आती है। अब आलिंद में रक्त आता रहता है, आलिंद में रक्त आता रहता है, और आलिंद धीरे धीरे क्या हो जाते हैं, फैल जाते हैं। आलिंद धीरे धीरे फैल जाते हैं, रक्त आता है जैसे जैसे आलिंद फैल गए। तो पहले स्टेप में आप बताओगे इसमें ऊर्ध्व महाशिरा और निम्न महाशिरा रक्त लेकर आती हैं। ऊर्ध्व महाशिरा और निम्न महाशिरा अशुद्ध रक्त को लेकर आती हैं। ऊर्ध्व महाशिरा और निम्न महाशिरा अशुद्ध रक्त को लेकर आती हैं। कहाँ लेके आती हैं, दाएं आलिंद में लेके आती हैं। और पुपुष्य शिराएं कहाँ रक्त को लाती हैं,
कुछ शिराएं आपको बतानी है कि बाएं आलिंद में रक्त को लाती हैं। कैसा रक्त लाती है? शुद्ध रक्त लेकर आती है। अब इसके बाद में आलिंद फैल जाते हैं। आलिंद क्या हो जाते हैं? फैल जाते हैं। रक्त आ रहा है धीरे धीरे। अब अपन जानते हैं कि अपन बलून के अंदर हवा भरेंगे तो बलून फैलेगा नहीं फैलेगा? बलून में पानी भरेंगे, बलून फैलेगा नहीं फैलेगा? वैसे यहाँ खून आ रहा है, टप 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 इसमें खून गिर रहा है, खून गिर रहा है, ये फैल रहा है, ये फैल रहा है। कौन फैल रहा है? आलिंद फैल रहे हैं। और अपन इस टॉपिक का नाम रख रहे हैं आलिंद अनुसंधान। क्या परिवर्तन हुआ? ऊर्ध्व महाशिरा, निम्न महाशिरा, कुकुश शिराएं रक्त को लेके आई और आलिंद फैल गया। अब क्या होता है कि ये जो द्विवल्नी और त्रिवल्नी कपाट है, इन कपाटों पे पड़ता है दबाव। रक्त आता है, रक्त आने के कारण द्विवल्नी और त्रिवल्नी कपाट पे दबाव पड़ता है। आप जैसे बलून भर रहे हो, नीचे क्या होता है? वो फैलता है तो नीचे दबाव पड़ता है। आप सोचते हो क्या होगा, तो एकदम नीचे से क्या होता है? एकदम नीचे से वो फट जाता है। वैसे ये द्विवल्नी और त्रिवल्नी कपाट खुल जाते हैं और आलिंद से रक्त नीले में चला जाता है। और आलिंद से रक्त किस में चला जाता है? नीले में चला जाता है। 75% रक्त है वो आलिंद से नीले में चला जाता है। कैसे? द्विवल्नी और त्रिवल्नी कपाट खुल गए, द्विवल्नी और त्रिवल्नी कपाट खुल गए, द्विवल्नी और त्रिवल्नी कपाट खुल गए। ये अपने को ध्यान रखना है। कपाट खुले और निष्क्रिय प्रवाह द्वारा 75% रक्त है वो आलिंद से नीले में चला गया। अब कुछ रक्त है वो रिस कराएगा, कुछ रक्त क्या होगा? रिस कराएगा। तो अपने को सवाल पूछा आलिंद अनुशीतन में कितना समय लगा? आपने कहा 0.7 सेकंड का समय लगा। क्या क्या घटनाएं हुई? घटनाएं आपको ऐसे हैं, कहानी की तरह समझनी है कि भाई ऊर्ध्व महाशिरा और निम्न महाशिरा से रक्त आया दाएं आलिंद में और कुकुश शिरा से रक्त आया बाएं आलिंद में। रक्त आने के कारण क्या हुआ? आलिंद वो फैल गए और आलिंद फैल गए तो दबाव किसके ऊपर पड़ा? दबाव पड़ा द्विवल्नी और त्रिवल्नी कपाट पे। अब बच्चों मेरा एक सवाल है, मैंने हृदय की संरचना के अंदर एक वीडियो बनाया था, उसमें बताया था कि द्विवल्नी कपाट किधर होता है। अब मेरा सवाल है, उसका उत्तर आप लोग देखना। दाएं आलिंद और दाएं आलिंद के बीच में, दाएं आलिंद और दाएं आलिंद के बीच, दाएं आलिंद और दाएं नीले के बीच में कौन सा कपाट होता है? त्रिवल्नी कपाट होता है या द्विवल्नी कपाट होता है? ये आप लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर देना। अगला सवाल है कि बाएं आलिंद और बाएं नीले के बीच में, बाएं आलिंद और बाएं नीले के बीच में, बाएं आलिंद और बाएं नीले के बीच में कौन सा कपाट होता है? द्विवल्नी या त्रिवल्नी? आपको वीडियो देख रहे हैं उसको, और आपको अगर आता है तो आप लोग उत्तर बताना कि सर ये क्या होगा, वरना वीडियो के आखिर में बताऊंगा कि द्विवल्नी और त्रिवल्नी कपाट कहाँ होते हैं। ठीक है, तो ये अपने को ध्यान रखना है कि इसमें एक तरीका मैंने बना रखा है, एक ट्रिक बना रखी है। वो ट्रिक बताऊंगा कि द्विवल्नी कपाट किधर होगा, त्रिवल्नी कपाट किधर होगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में अगर लिख सकते हैं तो आप लिख देना कि दाएं दाएं के बीच में त्रिवल्नी होगा या द्विवल्नी होगा, बाएं बाएं के बीच में द्विवल्नी होगा या त्रिवल्नी होगा। थोड़ा अपन सस्पेंस रखते हैं और वीडियो आखिर में आपको उत्तर जरूर बताऊंगा इसका। वीडियो आप देखते रहे लगातार। अब अपन दूसरा स्टेप पढ़ेंगे। तो आलिंद अनुशीतन पूरा हो गया है। इसमें आपने देखा कि अपने क्या हुआ, ऊर्ध्व महाशिरा निम्न महाशिरा दाएं आलिंद में रक्त लेके आई, कुकुश शिराएं शुद्ध रक्त लेके आई। रक्त आने के कारण क्या हुआ कि आलिंद वो फैल गए और फिर उसके बाद में 75% रक्त है वो धनाढ़ एकदम इसमें चला गया, आलिंद से नीले में। किसमें चला गया? आलिंद से नीले। ठीक है, अब हम दूसरा स्टेप पढ़ेंगे इसका। हाँ, तो अपन अब दूसरा स्टेप पढ़ेंगे आलिंद प्राकुंचन। आलिंद प्राकुंचन इसका नाम है आर्टेरियल सिस्टोल। बच्चों ये सबसे सरल है, इसमें 0.1 सेकेंड का समय लगेगा, लगभग 0.1 सेकेंड का समय, यानी बहुत ही कम समय के अंदर ये आलिंद प्राकुंचित होगा। दोनों आलिंद एक साथ प्राकुंचित हो जाएंगे। ये आलिंद इस तरह से फैले हुए थे, दोनों आलिंद वो एक साथ प्राकुंचित होते हैं। दोनों आलिंद क्या होते हैं? एक साथ प्राकुंचित होते हैं और शेष बचा हुआ 25% रक्त है वो भी क्या होता है? आलिंद से नीले में आ जाता है।
शेष बचा हुआ 25% रक्त भी आलिंद से नीले में आ जाता है। तो आलिंद प्राकुंचन में सबसे पहला पॉइंट आप बताओगे, इसमें 0.1 सेकंड का समय लगता है। दूसरा पॉइंट बताना है, दोनों आलिंद एक साथ प्राकुंचित होते हैं, दोनों आलिंद एक साथ प्राकुंचित होते हैं, दोनों आलिंद एक साथ प्राकुंचित होते हैं। पहले वैसे दायां होता है फिर बायां होता है, लेकिन अपने को लाइन लिखनी है, दोनों आलिंद एक साथ प्राकुंचित होते हैं और शेष बचा हुआ 25% रक्त भी आलिंद से नीले में आ जाता है और नीले ठहर जाते हैं। और नीले क्या हो जाते हैं, शेष बचा हुआ 25% रक्त भी आलिंद से नीले में आ जाता है। आलिंद से किस में आ जाएगा, नीले में आ जाएगा। ये अपने को ध्यान रखना है। तो इसमें 3 पॉइंट ही है, इसमें 0.1 सेकंड का समय लगता है, दोनों आलिंद एक साथ प्राकुंचित होते हैं और शेष बचा हुआ 25% रक्त भी आलिंद से नीले में आ जाता है। इसको कहते हैं आलिंद प्राकुंचन। ठीक है, अब अपन तीसरा स्टेप पढ़ेंगे, नीले प्राकुंचन। क्या पढ़ेंगे, नीले प्राकुंचन। अब अपन तीसरा स्टेप पढ़ेंगे, नीले प्राकुंचन। नीले प्राकुंचन, नीले प्राकुंचन है, इसमें लगभग बच्चों 0.3 सेकंड का समय लगता है। बहुत ही कम टाइम के अंदर ये क्रिया हो जाएगी, 0.3 सेकंड का समय लगेगा। दोनों नीले एक साथ प्राकुंचित होंगे, दोनों नीले एक साथ प्राकुंचित होंगे और रक्त चला जाएगा महाधमनी चाप और कुकुशी चाप में। यानी इस कुकुशी चाप के अंदर जो अर्धचंद्राकार कपाट है वो कपाट खुल जाएंगे, अर्धचंद्राकार कपाट खुल जाएंगे और रक्त चला जाएगा महाधमनी चाप और कुकुशी चाप में। तो सबसे पहले आप बताओगे, दोनों नीले एक साथ संकुचित होते हैं, दोनों नीले एक साथ संकुचित होते हैं, दोनों नीले एक साथ संकुचित होते हैं। सबसे पहला स्टेप यही है कि दोनों नीले एक साथ संकुचित होते हैं, रक्त चला जाता है महाधमनी चाप और कुकुशी चाप में। रक्त चला गया महाधमनी चाप और कुकुशी चाप के अंदर रक्त चला गया। इस तरह से दोनों नीले क्या हो गए, संकुचित हो गए। कैसे चले गए, अर्धचंद्राकार कपाट खुल गए, जो अर्धचंद्राकार कपाट है वो खुल जाते हैं। अब समस्या आती है कि रक्त जब ये संकुचित होते हैं तो रक्त वापस आलिंद में भी तो जा सकता है, रक्त वापस आलिंद में भी जा सकता है। तो यहाँ पे कौन से कपाट है, द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट है। जैसे ये दाएं दाएं के बीच में अपन ने कहा त्रिवर्णी है, बाएं बाएं के बीच में द्विवर्णी है। तो ये कपाट क्या हो सकते हैं, वापस बंद हो जाते हैं, ये कपाट बंद हो जाते हैं, ये कपाट क्या होते हैं, बंद होते हैं, जिसके कारण रक्त नीले में नहीं जाता, आलिंद में नहीं जाता है। तो अब आपने को ध्यान रखना है कि सबसे पहले दोनों नीले एक साथ संकुचित हुए हैं तो रक्त यहाँ तो जा ही रहा है क्योंकि कपाट खुल गए, लेकिन रक्त वापस उल्टा फ्लो हो सकता है, इनवर्स फ्लो हो सकता है। तो कौन से कपाट बंद होते हैं आपको बताना है, द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद होते हैं, द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद होते हैं। तो ये द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट जैसे ही बंद होंगे तो रक्त वापस किस में नहीं जाएगा, रक्त वापस आलिंद में नहीं जाएगा। ये अपने को ध्यान रखना है। अब मेरा सवाल है इसके अंदर, आपको आपने अगर देखा है ध्यान से तो आप मुझे उत्तर दे दोगे। सवाल ये है कि दरवाजा खुलता है तब आवाज आती है या दरवाजा बंद होता है तब आवाज आती है। ये अपने को थोड़ा सवाल है, थोड़ा मैंने टिपिकल सवाल पूछा है। आप दरवाजा खोल के देखना कि दरवाजा खुलेगा तब आवाज आएगी या दरवाजा बंद होगा तब आवाज आएगी। तो यहाँ पे अर्धचंद्राकार कपाट खुले हैं, ये अर्धचंद्राकार कपाट खुले हैं और यहाँ पे द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद हुए हैं, तो आवाज उत्पन्न होगी एक। उस आवाज के बारे में भी अपन पढ़ेंगे। हृदय के अंदर क्लासिकल साउंड उत्पन्न होती है, जो डॉक्टर स्टेथोस्कोप लगाता है और आपके यहाँ लगा के उसको आवाज सुनाई देती है। वो आवाज इन दोनों में से कब होगी, अर्धचंद्राकार कपाट खुलेंगे तब होगी या द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद होंगे तब होगी, या एक साउंड उत्पन्न होगी। वो साउंड अपने को ध्यान रखनी है। तो नीले प्राकुंचन में 0.3 सेकंड का समय लगा है, दोनों नीले एक साथ संकुचित हुए हैं। महाधमनी चाप और कुकुशी चाप है उनमें रक्त चला गया है क्योंकि अर्धचंद्राकार कपाट खुल गए हैं। द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद हो जाते हैं ताकि रक्त वापस आलिंद में नहीं जाए, रक्त वापस आलिंद में उल्टा नहीं जाए। तो ये अपने पहला सवाल तो यही बना है कि अर्धचंद्राकार कपाट खुलते हैं
और द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद होते हैं, आवाज कब उत्पन्न होती है? आप भी घर के दरवाजे खोल के देखना और बंद करके देखना। आप कमेंट बॉक्स में लिखें दरवाजे बंद होते हैं तब आवाज खुल आती है या खुलते हैं तब होती है। अब अपन इसका चौथा स्टेप पढ़ेंगे। हाँ, चौथा स्टेप है जिसका नाम है नीले अनुशीतलन। नीले अनुशीतलन में बच्चों 0.5 सेकंड का समय लगता है। सबसे पहले तो अपने को बताना इसमें 0.5 सेकंड का समय लगेगा। अब क्या होगा कि आलिन से रक्त आएगा नीले के अंदर, आलिन से रक्त आएगा नीले में। इसमें दोनों नीले क्या होते हैं, आलिन से रक्त नीले में आने के कारण फैल जाते हैं। आलिन से रक्त नीले में आया और दोनों नीले फैल गए तो अपन ने इसको कहा नीले अनुशीतलन। द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट खुले और आलिन से रक्त किस में आ गया, नीले में आ गया और नीले फैल गए। तो आपको बताना है आलिंद से रक्त नीले में आने के कारण, जो आलिंद है, आलिंद से रक्त नीले में आने के कारण, आलिंद से रक्त नीले में आने के कारण नीले फैल जाते हैं, नीले फैल जाते हैं। इसमें 0.5 सेकंड का समय लगा। अब समस्या ये आई है कि रक्त जो जा चुका है फुफ्फुसीय चाप और महाधमनी चाप में, यहाँ खाली जगह हुई है तो रक्त वापस आ सकता है नीले के अंदर। ये जो ये फुफ्फुसीय चाप है और ये महाधमनी चाप है, इनमें रक्त जा चुका है, ये रक्त जा चुका है, यहाँ खाली जगह हुई है, यहाँ ये फैले हैं तो खाली जगह हुई है, तो रक्त वापस किस में आ सकता है, रक्त वापस नीले में आ सकता है। तो क्या होता है, अर्धचंद्राकार कपाट बंद होते हैं, अर्धचंद्राकार कपाट बंद हो जाते हैं। ये अर्धचंद्राकार कपाट क्या करते हैं, बंद होते ही रक्त के उल्टे प्रवाह को रोक देते हैं, यानी रक्त वापस नीले में आने से रोकते हैं। अब अपने को ध्यान रखना है कि अपने एक छोटा सा सवाल पूछा था कि कब दरवाजे बंद होते हैं तब ध्वनि उत्पन्न होती है या दरवाजे खुलते हैं, तो आप लोगों ने उत्तर देने की कोशिश की नहीं की? ये अभी अब वीडियो जब अपलोड होगा तब पता चलेगा। आप कमेंट बॉक्स में जरूर देना और आप लोग प्रैक्टिकल करके भी देखना, तो आपको महसूस होगा कि अर्धचंद्राकार कपाट बंद होते हैं तब दरवाजा, यानी दरवाजा बंद होता है तब आवाज उत्पन्न होती है। यहाँ पे क्या हुआ था, ये महाधमनी चाप है, उसमें रक्त चला गया था, वापस आया है, तो यहाँ पे दरवाजे बंद हुए हैं तो एक आवाज उत्पन्न हुई है। इसी तरह से अपन ने पहले स्टेप पढ़ा था नीले प्राकुंचन, उसमें ये द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद होते हैं तब आवाज उत्पन्न होती है। अब अपन हृदय में उत्पन्न होने वाली आवाज पढ़ेंगे आगे, तो ये अपने को ध्यान रखना है, ठीक है। तो चारों स्टेप पूरे हो गए, हृदय चक्र पूरा हो गया है, लेकिन अब हृदय के अंदर जो साउंड है उसका अध्ययन करेंगे इसी वीडियो के अंदर, ठीक है। अब मैं इन चारों स्टेप्स की कंपैरिजन आपको बताऊंगा। सबसे पहला है आलिंद अनुशीतलन, आलिंद अनुशीतलन, पहला स्टेप है आलिंद अनुशीतलन। दूसरा स्टेप है आलिंद प्राकुंचन। तीसरा स्टेप है नीले प्राकुंचन और चौथा स्टेप है नीले अनुशीतलन। अपन चारों स्टेप हमको कंपैरिजन कर लेते हैं कि चारों में क्या क्या परिवर्तन हुआ है, उसको अपन देख लेते हैं। जो आलिंद अनुशीतलन है इसमें लगभग 0.7 सेकंड का समय, इसमें 0.1 सेकंड का समय, इसमें 0.3 सेकंड का समय और इसके अंदर 0.5 सेकंड का समय। सबसे पहले तो आपको समय में कंपैरिजन करना है कि कितना कितना समय लगा। अब अपन क्या करते हैं, इसमें परिवर्तन नोट करते हैं कि ऊर्ध्वमा शिरा और निम्नमा शिरा क्या करती है, रक्त को लेकर आ रही है। कौन रक्त को लेकर आ रहा है, ऊर्ध्वमा शिरा और निम्नमा शिरा वो रक्त को लेकर आ रही है और रक्त इसमें आया और आलिंद धीरे धीरे फैल गया, तो इसको अपन ने कहा आलिंद अनुशीतलन का। और फिर ये द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट खुल गए और रक्त आलिंद से नीले में चला गया 75%। फिर उसके बाद में आलिंद प्राकुंचन में दोनों आलिंद है वो प्राकुंचित हुए और शेष बचा हुआ 25% रक्त भी आलिंद से नीले में चला गया। यहाँ क्या है, ऊर्ध्वमा शिरा है या फुफ्फुसीय शिरा है, इसमें रक्त नहीं जाता, इसके लिए यहाँ पर क्या होते हैं, यहाँ पर ऐसे वलय लगे होते हैं,
यहाँ पर भी कुछ कपाट लगे होते हैं जो रक्त को वापस इसमें जाने से रोकते हैं। फिर नीले प्राकुंचन में क्या हुआ, दोनों नीले एक साथ प्राकुंचित हुए और रक्त चला गया फुफ्फुसीय चाप और महाधमनी चाप के अंदर चला गया। रक्त वापस किस में नहीं जाए, रक्त वापस इस आलिल में नहीं जाए, इसलिए द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद होते हैं। तो ये अपने कहते हैं नीले प्राकुंचन। अब इसके बाद दोनों नीले में अनुशीतन हुआ है और रक्त किस में आ गया है, रक्त आपको बताना है आलिल से नीले में आ गया है। इस तरह से ये रक्त जो फुफ्फुसीय चाप और महाधमनी चाप में जा चुका है, ये रक्त वापस किस में नहीं आए, ये रक्त वापस इस नीले के अंदर नहीं आए, इसलिए अर्धचंद्राकार कपाट बंद होते हैं। ये अपन ने चारों में कंपैरिजन पढ़ा है। अब अपन हृदय की ध्वनि है उस ध्वनि का अध्ययन करेंगे कि हृदय में कौन कौन सी ध्वनियाँ उत्पन्न होती हैं। हाँ, तो अपन लेके आए हैं हृदय की ध्वनियाँ। हृदय के अंदर क्या क्या ध्वनियाँ उत्पन्न होती हैं उनको लेके आए हैं। क्लासिकल साउंड ऑफ द हार्ट बीट, कि हृदय के अंदर क्या क्या ध्वनियाँ उत्पन्न होती हैं उनका अपन अध्ययन करेंगे। तो हृदय क्लासिकल साउंड है, उनका स्टडी कर रहे हैं अपन। तो हृदय में दो ध्वनियाँ उत्पन्न होती हैं, एक का नाम होता है लब और एक का नाम होता है डप। लब और डप, ये है लब और ये है डप। ये दो साउंड्स के नाम आपको याद रखने हैं। अब लब कब उत्पन्न होती है, डप कब उत्पन्न होती है, ध्यान रखना है। लगभग आपको बताना है जब द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद होते हैं, जब द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद होते हैं, जब द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद होते हैं, तब जो ध्वनि उत्पन्न होती है उसको अपन कहते हैं लब। और जब अर्धचंद्राकार कपाट बंद होते हैं, जब अर्धचंद्राकार कपाट बंद होते हैं, जब अर्धचंद्राकार कपाट बंद होते हैं, तब जो ध्वनि उत्पन्न होती है उसे कहते हैं डप। तो ये ध्यान रखना है, दरवाजा बंद होता है तब आवाज उत्पन्न होती है। तो द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद होते हैं तो लब, और त्रिवर्णी अर्धचंद्राकार कपाट बंद होते हैं तो डप। अब अपने को सीक्वेंस याद रखना। तो इसमें एक शायरी है, मैंने उसे प्यार किया अबला समझकर, उसके बाप ने मुझे पीटा तबला समझकर। तो लव पहले हुआ तो पहले कौन सी साउंड उत्पन्न हुई है, लब। तो अपने को ध्यान रखना है, सेल मिला लेना कि लब पहले उत्पन्न होती है फिर तबला बाद बजता है, तो डब बाद में उत्पन्न हुई है। तो अपने को याद रखना है कि लव मतलब लब की उत्पत्ति कब हुई है, द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट बंद हुए तब कौन सी साउंड उत्पन्न हुई है, लब। और जब अर्धचंद्राकार कपाट बंद हुए तो कौन सी उत्पन्न हुई है, डब। ये सवाल आता है परीक्षा के अंदर, कोई भी टीचर आपसे कभी भी पूछ ले लब कब उत्पन्न होती है बच्चों, तो अपने को घबराना नहीं है, अपने कंसेप्ट है क्लियर। अपन बताएंगे द्विवर्णी और त्रिवर्णी कपाट जब बंद होते हैं तो उस समय कौन सी ध्वनि उत्पन्न होती है, लब। और जब अर्धचंद्राकार कपाट बंद होते हैं तो उस समय कौन सी ध्वनि उत्पन्न होती है बच्चों, डब। यानी 0.3 सेकंड के अंदर ये ध्वनि और 0.5 सेकंड के अंदर ये ध्वनि। तो डॉक्टर क्या करता है, स्टेथोस्कोप लगाता है और लगा के आवाज़ सुनता है, उसको लगता है आवाज़ सही आ रही है तो वो कहता है आपका हृदय सही धड़क रहा है। लेकिन कभी मर मर की आवाज़ आती है तो उसको पता चल जाता है कि जैसे रेडियो चलता है वो ख़राब होता है तो ऐसी आवाज़ आती है, सही सिग्नल नहीं पकड़ता वैसी आवाज़ आती है। तो डॉक्टर को जब वाल्व चेक करने होते हैं, हार्ट बीट चेक करनी होती है तो स्टेथोस्कोप लगाता है और वो सुनता है। अगर मरमर की आवाज़ आ रही है इसका मतलब ये कपाट है, ये कपाट खराब हो चुके हैं, तो मरमर की आवाज़ इस तरह से उत्पन्न होती है। स्टेनोसिस एक बीमारी है, उस बीमारी के अंदर ये हार्ट बीट है ये सही नहीं होती है, तो अपने को ये बताना है इसमें। अब अपन ये पढ़ेंगे हृदय की क्षमता, कि हृदय की क्षमता कितनी होती है इसी के अंदर। अब अपन एक सवाल आता है, कार्डियक इनपुट क्या है, कार्डियक आउटपुट क्या है, सॉरी कार्डियक आउटपुट क्या है, या हृदय की क्षमता क्या है। तो आपको बताना है 1 मिनट के अंदर अपना हृदय कितना खून है उसको फेंकता है बाहर। तो लगभग 5 लीटर खून है वो 1 मिनट के अंदर वो क्या करता है, शरीर के अंदर संचरित करवाता है।
ठीक है। तो जो कोऑर्डिनेट आउटपुट है, जो कोऑर्डिनेट आउटपुट है वो एक्चुअल में क्या है? कोऑर्डिनेट आउटपुट है धड़कनों की संख्या, धड़कनों की संख्या कि 1 मिनट में कितना हृदय धड़कता है, इनटू प्रति मिनट क्या है वो कितना हृदय प्रति एक बार हृदय धड़कता है तो कितना वो रक्त को बाहर संचरित करता है, उसको अपन कहते हैं स्ट्रोक आयतन। क्या कहते हैं? स्ट्रोक आयतन। ये स्ट्रोक आयतन लगभग क्या है? 70 ml। कितना है? 70 ml। यानी एक बार हृदय धड़कता है तो 70 ml खून से बाहर भेजता है। ठीक है। और धड़कनों की संख्या अपन मान लेते हैं लगभग क्या है 72 से 75 के बीच होती हैं। तो इस तरह से लगभग 5000 मिलीमीटर खून है जो अपन कहते हैं ml खून है उसको संचरित करता है। इसको अपन कहते हैं कि ये हृदय की क्षमता हो गई। एक स्वस्थ व्यक्ति लगभग 1 मिनट के अंदर 5000 लीटर खून है वो क्या करता है पूरे शरीर के अंदर सर्कुलेट कर देता है। यानी 5000 मिलीलीटर खून है, इसका मतलब 5 लीटर हो गया। कितना हो गया? 5 लीटर खून है उसको शरीर के अंदर क्या कर देता है? संचरित कर देता है। अब अपन आगे इससे संबंधित छोटे छोटे सवाल है उनकी चर्चा करेंगे। तो अपने को ध्यान रखना, इसमें बहुत सारे छोटे छोटे सवाल बने हैं। सबसे पहले बना है लब की ध्वनि कब उत्पन्न होती है, डब की ध्वनि कब उत्पन्न होती है, अब क्या परिवर्तन होते हैं, प्राकुंचन में कितना समय लगता है, अनुचिंतन में समय कितना लगता है। तो ये छोटे छोटे सवाल हैं, इन सवालों को आप देखें और वीडियो को शेयर, सब्सक्राइब और लाइक करें। थैंक यू बच्चों। मैं आपके लिए जल्दी आरबीसी के बड़े बड़े क्वेश्चन लेके आऊँगा, छोटे छोटे क्वेश्चन लेके आऊँगा। आप वीडियो देखते रहें और रिजल्ट आपका अच्छा रहेगा, गारंटी है मेरी। आप वीडियो देखेंगे और समझेंगे, मेहनत करेंगे तो आपको परिणाम अच्छा ही मिलेगा। थैंक यू।